नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर अनिल अग्रवाल। आज हम बात करेंगे क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की, क्योंकि अब सर्दियों का मौसम आने वाला है और मौसम चेंज भी हो रहा है। तो इस मौसम के अंदर अधिकतर लोगों को खांसी हो जाती है और बहुत से लोगों को तो जब भी कोई मौसम बदलता है तो उन्हें खांसी हो जाती है। जनरली इस तरह की खांसी को क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। हमारे रेस्पिरेटरी तंत्र के अंदर नाक से शुरू होता है, नाक के बाद फिर फेरिंग्स आता है, फेरिंग्स के बाद फिर एक हिस्सा होता है लैरिंग्स, जहाँ से आवाज़ भी हमारी बनती है। उस लैरिंग्स के नीचे ही ट्यूब जो होती है उसको ट्रेकिया बोलते हैं, जो करीब यहाँ तक आ जाती है। उसके बाद ये दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है, और जब ये दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है तो उसके अंदर अगर दोनों तरफ के फेफड़ों के अंदर अगर हम देखेंगे, अगर उसका एक पिक्चर देखोगे तो पता लगेगा वो बिल्कुल एक ट्री की जैसे ब्रांचेस होती है, इस तरह से पूरे फेफड़ों के अंदर फैली हुई होती है वो ट्यूब। और इसलिए इसको हम ब्रोंकियल ट्री भी बोल देते हैं। तो एक ब्रोंकियल ट्री इधर हो जाता है, एक ब्रोंकियल ट्री इधर हो जाता है, और उसके अंदर से ही हमारे फेफड़ों के अंदर हवा पास होके अंदर पहुंचती है और एक एक एल्वुलाई तक ये हवा पहुंच जाती है, जहाँ से गैसेस एक्सचेंज होता है। लेकिन जब इस ब्रोंकियल ट्री के अंदर किसी वजह से सूजन आ जाती है तो रोगी को खांसी हो जाती है। और यह अधिकतर बुजुर्ग लोगों को भी होती है, जिन लोगों को कुछ एलर्जी हो उन्हें भी होती है। इसके साथ में कुछ लोगों को अस्थमा की शिकायत भी हो जाती है, या सांस संबंधी और भी कोई बीमारी हो सकती है, और बच्चों को भी यह हो सकती है। ज़्यादातर जो लोगों को एलर्जी होती है उन्हें ये बहुत होता है। जो लोग सिगरेट ज़्यादा पीते हैं उन्हें भी क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो जाता है, और शराब के सेवन से भी हो जाती है। इसके साथ में कोई अगर अन्य बीमारियां हों उसकी वजह से भी क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है। जैसे मान लीजिए किसी को गाउट है, या किसी को अस्थमा है, या हृदय की कोई बीमारियां हैं, इस तरह की बीमारियों के साथ में भी यह रोग हो जाता है। और अन्य कोई रक्त संबंधी कोई विकार हो तो उसकी वजह से भी हो जाता है। नाक के अंदर की बीमारी, जैसे नाक के अंदर सिक्रीशन ज़्यादा हो, जिसे हम जुकाम कहते हैं, क्रोनिक रेनाइटिस जिसे हम बोल देते हैं, एलर्जिक रेनाइटिस बोलते हैं, अगर रोगी को ये भी रहता है तो उससे भी क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होने के चांस बढ़ जाते हैं। जो लोग धूल मिट्टी की वाली जगह पे ज़्यादा रहते हैं तो उन्हें धूल मिट्टी की वजह से भी खांसी हो जाती है, जिससे जो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहलाता है। और ज़्यादातर जब मौसम बदल रहा होता है तो उस वक्त ये खांसी हो जाती है। और या फिर जब सर्दियों के अंदर भी ये हो जाती है, मतलब एपिसोडिक टाइप की होती है कि एक महीने है और फिर कुछ जब सीजन दूसरा बदल गया तो नहीं हुई, और फिर अगले सीजन में फिर हो गई। तो इस तरह से ये चलती रहती है। तो इसलिए क्योंकि ये खांसी चलती रहती है तो इसलिए हम इसको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं। कभी कभी इसके अंदर इन्फेक्शन अगर बढ़ जाता है फेफड़ों के अंदर, तो उसकी वजह से रोगी को बुखार भी आ सकता है। और बुखार के अलावा अगर मान लीजिए किसी को कोई और अन्य सिम्टम्स भी आ सकते हैं। हृदय जब ये ज़्यादा बीमारी बढ़ जाती है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस की, तो हृदय के संबंधी रोग भी हो सकते हैं। और इस तरह से अनेक तरह की बीमारियां इसके साथ जुड़ जाती हैं, जो रेस्पिरेटरी डिसीज के साथ ना जुड़ के अन्य बीमारियां होती हैं। वैसे इस बीमारी की वजह से किसी रोगी की मृत्यु कभी नहीं होती है। अगर वो होती है तो जब इसके साथ में कोई दूसरी बीमारियां जुड़ जाती हैं तो रोगी को ये फेटल कंडीशन के अंदर आ जाता है। कुछ लोगों को अगर पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस है उन्हें भी खांसी रह सकती है, तो उसे हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है कि वो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है या पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस है। तो इस तरह से हमें सभी बीमारियों को डिफ्रेंशिएट करते हुए फिर आगे चल के हम ये कहते हैं जी ये क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस का ही केस है, और फिर उसके अनुरूप ही हम उसे ठीक करते हैं। तो इसके लिए रोगी को जब अटैक कंडीशन होती है तो उस वक्त गुनगुना पानी पीना चाहिए, धूल मिट्टी वाली जगह से बच के रहना चाहिए, घी वाली चीज़ें, तली हुई चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, सादा भोजन करना चाहिए, एक बार में कम भोजन करना चाहिए। क्योंकि अगर पूरा पेट भर के खाना खाएंगे तो जो खांसी का एपिसोड आते हैं तो उसकी वजह से कई बार रोगी को उल्टी भी आ जाती है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए जो जो मैंने उपाय बताए वो करने से और अधिक आराम करने से इस रोग के अंदर कमी आती है। और इसके अतिरिक्त अन्य जो दवाइयाँ होती है होम्योपैथी के अंदर भी इसके लिए बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ हैं, जिनके प्रयोग से ये रोग ठीक हो जाता है। जिस तरह से इसके अंदर सबसे पहला नाम अगर हम लेना चाहेंगे तो वो आएगा एंटिमटार्ड। एंटिमटार्ड के अंदर रोगी को बहुत तेज़ खांसी आती है और उसको ऐसे लगता है जैसे आज फेफड़ों के अंदर बलगम भरा हुआ है, लेकिन वो निकल नहीं पाता है। बहुत जोर लगाता है कि अभी आएगा बलगम, अभी आएगा, लेकिन वो निकल नहीं पाता है। और ये बच्चों के अंदर भी ये दवा बहुत अच्छी काम करती है। जो बुजुर्ग लोग होते हैं जिनके अंदर बलगम निकालने की शक्ति नहीं होती, उसके अंदर भी ये दवा बहुत अच्छा काम करती है और रोगी का रोग भी ठीक हो जाता है। और जो बिल्कुल यंग लोग होते हैं उनको भी ऐसे लगता है कि अभी बलगम आएगा, कई बार बलगम आ भी जाता है, और जीभ साफ होती है, मतलब जीभ के ऊपर कोई मैल नहीं जमा हुआ आता है। कभी कभी खांसी की वजह से उल्टी भी आ जाती है, तो ऐसे के अंदर इपिकाक नाम की दवाई बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर बलगम रोगी को बहुत ज़्यादा थिक आ रहा हो, बिल्कुल ऐसे रस्सी जैसी बंध जाती हो, तो फिर काली वाइक्रोमिकम नाम की दवाई दी जाती है। और इसके अतिरिक्त सिनेगा नाम की दवाई है, लैकेसिस है, जो कि सिम्टम्स के अनुरूप हम और अन्य दवाइयों को देते हैं। बुजुर्गों के अंदर एक कार्बोवेज नाम की दवाई भी बहुत अच्छा काम करती है। जब खांसने की वजह से उसके हाथ पैर भी थोड़े से नीले रंग के हो जाते हैं,
जिसे हम साइनोसिस बोलते हैं, उसके अंदर भी कार्बोवेज बहुत अच्छा काम करती है। कार्बोवेज के रोगी को ऐसे लगता है कि उसको सांस की कमी हो रही है, तो वो खुली जगह में जाना चाहता है और बहुत तेज पंखा चला कर उसके सामने खड़ा होता है, जिससे उसको ज़्यादा हवा मिले तो उसको आराम लगता है। तो ऐसे रोगियों के अंदर कार्बोवेज बहुत अच्छा काम करती है। अगर रोगी को हरा पीला सा बलगम आ रहा है और बहुत ज़्यादा बलगम आता है, रोगी वैसे शांत स्वभाव का है, पानी की प्यास कम लगती है, तो पल्सटीला नाम की दवाई भी बहुत अच्छा काम करती है। इस तरह से हमने देखा कि अनेक ही दवाइयाँ हैं, और फास्फोरस नाम की दवाई भी इस रोग के अंदर बहुत अच्छा काम करती है, जिसके सेवन करने से यह रोग पूर्णतया भी ठीक हो जाता है, अगर उसके बिल्कुल सारे सिम्टम्स भी उससे मिलते होंगे। और अगर इन दवाइयों से फ़ायदा नहीं होता तो फिर रोगी की पूर्ण हिस्ट्री लेके फिर उसके कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन निकाल के वो दी जाती है और ये रोग पूर्णतया ठीक हो जाता है। और साधारण अगर मान लीजिए खाली वैसे ही है तो जस्टिसिया नाम का मदर टिंचर आता है, उसके 5 ड्रॉप अगर दिन में 3-4 बार लिए तो उससे भी ये रोग थोड़ा सा शांत हो जाता है। लेकिन पूर्णतः ठीक करने के लिए हमें पोटेंटाइज मेडिसिन ही देनी पड़ती है, जिससे कि यह रोग पूरी तरह से ठीक होता है। धन्यवाद दोस्तों।